नमस्कार जी, आप सभी का स्वागत है। आज फिर मैं एक रिजल्ट का वीडियो लेके आपके साथ आया हूँ। रामकरण प्रिज्म सक्सेस एकेडमी और माई लाइफस्टाइल की तरफ से मैं आपको हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं इनके रिजल्ट ही इतने बेहतरीन हैं कि जिसको भी देते हैं उसको रिजल्ट आता है। बहुत सारे हमारे समाज में ऐसे लोग होते हैं जिनको एलर्जी का प्रॉब्लम होता है कि आकस्मिक उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं और खारिश होती है नाक में, गले में। तो इसी तरह की एक प्रॉब्लम हमारी एक बहन को थी, तो इनको हमने कुछ प्रोडक्ट दिए हैं। क्या इनको प्रोडक्ट दिए और कैसे इनको कितने समय में वो आराम लगा, इन्हीं से हम पूछेंगे। आज जो मैं आया हुआ हूँ, मैं चरखी दादरी में हूँ, हरियाणा के अंदर। इधर आए हुए हैं हम, तो इनका एक रिजल्ट है, उसका वीडियो शूट कर रहे हैं हम। तो इन्हीं से पूछते हैं कि इन्होंने कौन से प्रोडक्ट लिए हैं और क्या प्रॉब्लम थी और कितने समय थी से वो प्रॉब्लम इनको थी। हर बात का हम आपको ज्ञान देंगे, हर बात के बारे में आपको बताएंगे। पहले तो आपने अपना नाम बताना है जी। आपका नाम क्या है? मेरा नाम नीलम है जी और मैं चरखी दादरी से बिलोंग करती हूँ। थोड़ा सा तेज बोलना है नीलम जी आपने, ताकि लोग भी आपको सुन पाए। आपको क्या प्रॉब्लम थी, आपने बहुत डिटेल में बताना है। क्या दिक्कत थी आपको और कब से थी? जी मेरे को ना काफ़ी टाइम से ये छिक्कों वाली प्रॉब्लम थी और नाकों से पानी बहने लग जाता था अचानक ही। और मैंने काफ़ी टाइम तक दवाई ली, 10-12 साल से थी मेरे को। और फिर मैंने अपना ये एलिमेंट्स का प्रोडक्ट यूज किए और इससे मेरे को काफ़ी नहीं, मेरे को पूरा ही आराम हो गया। कौन कौन से प्रोडक्ट आपने हमारे लिए जी? जी मैंने एक तो 95 लिया जी, ब्लड प्यूरीफायर और लिव गेन। कितने समय तक आपने यूज किए जी ये प्रोडक्ट? जी मैंने ये 2 से 3 महीने यूज किया था। टाइम तो काफ़ी नहीं लगा मेरे को रात मिलने में, तो मेरे को दूसरे महीने में ही आराम हो गया। फिर मैंने 3 महीने कंटिन्यू लिया। अब कंटिन्यू ले रहे हो आप या बंद कर दिया आपने? जी अभी तो मैंने बंद कर दिया था, वैसे 95 तो हम लेते रहते हैं। अच्छा, ये प्रोडक्ट है जी, ठीक है जी। ये तो यूरी फ्लश है जी। अच्छा, गलत दे दिया आपने, ठीक है जी। ये 95 है, ये उठाना जी ऊपर से आप, ये उठा लो। ये 95 इनको दिया जी। बहुत सारे लोगों को ये परेशानी होती है एलर्जी की। तो इनको ये कब से, कितने समय से आपको ये प्रॉब्लम थी जी? जी ये 10-12 साल से थी। कहीं से दवाई वगैरह ली दवाई है? तो जी मैंने काफ़ी दवाई ली। उससे कोई आराम नहीं लगा? जब तक दवाई लेना तब तक आराम, फिर बाद में वैसे ही होता था। तो देखा आपने जी, जब तक ये दवाइयां लेते थे अंग्रेजी तो इनको आराम रहता था। जब दवाई का असर खत्म या दवाई लेना बंद किया तो वो प्रॉब्लम दोबारा से इनको हो जाती थी। लेकिन 95 का चमत्कार देखिए, इनको 1 महीने के अंदर रिजल्ट आना स्टार्ट हो गया था। और अभी इनको पूछते हैं कि ये अभी फिट है या अभी भी कभी कभी हो जाता है? नहीं जी अभी मेरे को बिल्कुल भी नहीं है, पूरा आराम है मेरे को। तो इनको पूरी तरह से आराम है जी। धन्यवाद नीलम जी। और पूरी तरह से इनको आराम हो चुका है। और बहुत सारे लोग होंगे, बहुत सारे आपके बीच में ऐसे लोग होंगे जिनको ये प्रॉब्लम होगी। तो इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा लाइक और शेयर करें, ताकि ये वीडियो उस व्यक्ति तक पहुंच जाए जिसको ये प्रॉब्लम है, ताकि उसका सोल्यूशन हो जाए, वो इधर उधर ना भटके, उसका लाखों रुपया बच सकता है और वो परेशान होने से भी बच सकता है। क्योंकि एक लेडीज को अगर प्रॉब्लम हो जाए तो उसके घर पे जब खाना बनाते समय अगर ये छींके लगना स्टार्ट हो जाए तो खाना बनाने का सारा प्रोसेस टूट जाता है। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स का उसको सामना करना पड़ता है। तो थैंक यू वेरी मच आपका और विश यू ऑल द वेरी बेस्ट। जय हिंद, जय माता।